आलू की फसल को बहुत मोटा नुकसान है। ओले से और बारिश से आलू उगड़ गया है, पानी भर गया है आलू में, गलाव पैदा हो जाएगा। तो जैसे पानी भर गया तो क्या नुकसान है इसमें पानी से? आधे से ज्यादा आलू गल जाएगा इसमें, नुकसान ही नुकसान है, फायदा कहाँ है।